Hi guys, my name is Anurag. This is my mama. This is my father. This is my brother. हम यहाँ आज ट्रेन में व्लॉगिंग कर रहे हैं क्योंकि ये पूरा सुनसान है। आपको दिखाता है मैं, ये देखिए देखिए मैं आज हूँ ट्रेन पे। ठीक है, चलो आपको मैं घुमाता हूँ मैं हमारी ट्रेन पे। गाइस मेरे को डर लग रहा है, मैं नहीं जाऊँगा। गाइस मेरी मम्मी से मिलो। अरे मिल चुकी हूँ मैं। शाही पनीर राइस कॉम्बो। कुछ बोलिए मम्मी। क्या बोलूँ, कुछ आपको बोलिए। ट्रेन दिखाएगा, ट्रेन में भूत दिखाएगा, जाइए गो। चलो गाइस, ये मेरे भैया को आप फॉलो कर सकते हो, ये भी व्लॉगर है। ठीक है, भैया को मेरा फॉलो कर लो, सब्सक्राइब कर लो। भैया का आपका इनका मैं यूट्यूब चैनल भूल जाता हूँ। मेन बात ये है, टोपी पहन लिया जाए नहीं तो भूत हमको सर से धर देगा। गाइस मेरे पापा ना हंस रहे हैं यहाँ बैठे बैठे, देखो मोबाइल देख ली हैं। हाय बोल दो, हाय। मोबाइल 15,000 का, इसमें घर चली जाएगा। चलो चलो व्लॉगिंग शुरू करते हैं। गाइस देखो हम घुस गए ट्रेन के अंदर। हम घुस गए खाली ट्रेन के अंदर हम घुस गए। गाइस गाइस ये देखिए, ये हमारा सस्ता एसी। और दादा भाई हवा। गाइस देखिए मैं बैठ गया हूँ यहाँ भूत के साथ। ये देखो वहाँ भूत दिख रहा है यार, इसको भी खोलेंगे। गाइस थोड़ा आगे चलते हैं। इसको खोलो भैया। ये फट्टू है, छोड़ रही। गाइस हम आगे आते हुए हैं। बंद करना रही, मेरे को करते नहीं। हो गया, मत करवा दो। गाइस हम यहाँ बैठे हैं, देखिए तलाश पे आए हैं। हम भूत की तलाश पे आए हैं यहाँ बैठने। हम इधर भूत दिख जाए, मजा आ जाए। हम व्लॉगिंग को गाइस मैं भी खिड़की खोल के आपको देखता हूँ। गाइस देखो मौसम। ये गाइस देखो मौसम, ये देखिए। अरे वो पेड़। चलो चलो भूत ढूंढने। गाइस हम पहुंच गए कहाँ? गाइस इसको भी खोलो क्या? मैं इसको भी खोलूं? इसको भी खोलो। हाँ जरूरत नहीं, हम और अंदर भी जाने का हिम्मत है। अंदर बड़ा डरावना भी आ रहा गाइस, भारी डरावना है गाइस। देख रहे डरावना व्यू। आओ ना देखता हूँ, रुको गाइस, खोल रहा हूँ गाइस। तो गाइस इधर दरवाजा खुलने जा रहा है, खुल गया। गाइस देखिए हम ट्रेन के बाहर आ गए। हम आपको दिखा दिए पूरा, कहीं कहीं कुछ नहीं दिखा। अब बोलते हैं ट्रेन में भूत रहता है। चलना, उधर भी है एक बोगी। गाइस मेरे को डर लग रहा है, दिखाऊं क्या? शौचालय। गाइस शौचालय देखोगे? शौचालय नहीं, गंदा व्यू नहीं देखते। नहीं जाएंगे, हमको डर लगता है, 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 हमको डर लगता है। गाइस हम घूम के आ गए, तो बाय गाइस, हमको आपको थोड़ी देर बाद मिलते हैं। बाय।